आ जाओ इधर हमारे पास, हमारे घर में आओ, हम आपके लिए चीज़ी लेके आए हैं मिट्ठू, जल्दी से आ जाओ। ये देखो मिट्ठू की चीज़ी लेके आए हैं, फेवरेट चीज़ी मिट्ठू की। आजा आजा मिट्ठू, मिट्ठू की फेवरेट चीज़, मिट्ठू की फेवरेट चीज़। आजा मेरा मिट्ठू, मिट्ठू की फेवरेट चीज़ लेके आया मॉम, मेरा गुड्डू, मेरा बेटा मिट्ठू। आजा मेरा बेटा, ये मिट्ठू की फेवरेट चीज़ है। ओ कहाँ जा रहे हो चीज़ लेके? ये देखो जी चीज़ लेके भाग गया वो, वहाँ बैठ के खाएगा मिट्ठू, मिट्ठू को कोई डिस्टर्ब ना करे, ये वहाँ बैठ के खाएगा मिट्ठू। ये देखो यहाँ से उठा के यहाँ ला के खाएगा। मिट्ठू क्या खा रहे हो? हाँ मिट्ठू, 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 ओए मिट्ठे क्या खा रहे हो? मिट्ठू क्या खा रहे हो? मिट्ठू, मिट्ठू क्या खा रहे हो? बाहर की आवाज़ें सुन रहे हो? जो कि हमारा मिट्ठू मूंगफली खा रहा है। मस्त है। मिट्ठू बताओ, ओ मिट्ठू बोलो, मिट्ठू, ओ मिट्ठू, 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 ओए मिट्ठे क्या कर रहे हो मिट्ठू? बोलो।